कहानी कुछ ऐसी है, उसके बारे में है। तो लिखा कुछ ऐसे कि आज मैं ना उसके बारे में लिखने बैठी। सोचा कि ये काम तो बेहद आसान होगा, जब वो ही इतना सरल और खूबसूरत है तो उसको लिखना मुश्किल कैसे। इतने में मेरी कलम बोली, मुझसे कुछ सवाल करती कि क्या तुम प्रेम लिख पाओगी। टूटे दिल से हिज्र लिखती, आज ये कड़ी इश्क की सुलझा पाओगी। बोलो क्या तुम प्रेम गीत लिख पाओगी। बोलो टूटे दिल से क्या तुम मोहब्बत लिख पाओगी। इतने में मैं मायूस होती सोच में उलझने वाली थी कि क्या मैं उसे फिर कभी लिख ना पाऊंगी। क्या अपनी कलम से फिर क्या अपनी कलम से उसे क्या अपनी कलम से उसे फिर कभी पिरो नहीं पाऊंगी। क्या वो सज्जे नहीं। फिर मैं अपनी उन्हीं रंजिशों में बहुत दूर चली गई थी। उसी सोच में उससे भी किनारा कर बैठी थी। सोच लिया कि जैसे सबने दिल दुखाया है वो भी यूं चला जाएगा। इस भीड़ भाड़ में अकेला मुझे फिर तन्हा कर जाएगा। ये सब सोच अश्रु बहाने को थी। इतने में मेरे फ़ोन की घंटी बजी। देखा तो जिसे याद कर रही थी वही था। वो कॉल देख मेरे मन को जैसे मानो सुकून मिला हो, वो पास है उसका एहसास मिला हो। मैंने कॉल उठाया और पूछा, जी हेलो। तो सामने से बड़ी उत्सुकता से जवाब आया, हेलो कहाँ हो, कैसी हो। तुम कह रही थी कि कुछ लिखने वाली हो, अपनी कलम से आज लड़कर तुम प्रेम लिखने वाली हो। तुमने कहा था कि कुछ पन्नों में तुम आज मुझे समेटने वाली हो। तुमने बोला तो बोलो क्या कहानी लिखने वाली हो। ये सब सुन मैं मौन थी और फिर बोली कि हाँ, कुछ समय दो, मैं तुम्हें पूरी कहानी बतलाऊंगी और उसमें तुम्हें इश्क कहूंगी। तो तुम वही हो, सुनो, तो तुम वही हो जिसके संग मैं प्रेम गाथा लिखना चाहती हूँ, विरह के पल नहीं। तुम वही हो जिसके संग मैं प्रेम गाथा लिखना चाहती हूँ, विरह के पल नहीं। तुम मेरा आज कल सब हो प्रिय, जीवन का अंत हो प्रिय। तुम वही हो जो मेरी कलाई को अक्सर रंग बिरंगी चूड़ियों से सजा देते हो। तुम वही हो जो मेरी कलाई को अक्सर रंग बिरंगी चूड़ियों से सजा देते हो। सड़क पर चलते मुझे अक्सर दाहिने ओर कर देते हो। जताते नहीं हर पल कि कितना प्रेम करते हो, लेकिन अक्सर घबराहट में मुझे सीने से लगा लेते हो। शुक्रिया। मेरी हर चिंता को अपनी मान सुलझा देते हो। अक्सर तुम मेरे जीवन में मुस्कुराने की वजह से बन जाते हो। तुम जो फूल ला मेरे कानों के पीछे उन्हें सजाते हो, मुझे बहुत अच्छे लगते हो। कितने सरल से हो तुम, मेरे चेहरे की मुस्कान हो तुम। तुम्हारे नाम का अर्थ शायद इश्क नहीं, पर मेरे लिए प्रेम मोहब्बत सब हो तुम। और फिर ये ना कहानी सुनाते सुनाते मैंने उसे एकदम से कहा, अरे शीर्षक तो रह गया। तो वो बड़े प्यार से बोला, इश्क और तुम। शुक्रिया।